तो वेलकम टू माय यूट्यूब शॉर्ट वीडियो में आपका स्वागत है। तो हम छत पे आ चुके हैं और अब खोलेंगे कबूतर को। देखिए, ये मेरी नई वाली कबूतरी है जो पकड़ी गई थी। जो पुरानी कबूतरी है, कबूतर है, ये लाए थे वो है जिसका बच्चा जी बैठा हुआ है।